दोस्तों आज अपन बात करते हैं हिकअप्स की यानी कि हिचकी की। कुछ पर्सन होते हैं जिनके अंदर कुछ भी खाना खाया और हिचकी आनी शुरू हो जाती है, या और हिचकी के साथ में खट्टी डकार भी आती है और पेट भी फूला फूला रहता है, या किसी ने कोई एलोपैथिक मेडिसिन ली और उसकी वजह से उनको हिचकी आनी शुरू हो गई। तो दोस्तों उस कंडीशन में काम आने वाली एक बहुत ही बेहतरीन होम्योपैथिक मेडिसिन है नक्स वोमिका। नक्स वोमिका के उपयोग से कुछ ही दिनों में आपके जो हिचकी की समस्या है वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी।